Assalamu alaikum aspirants. Today we are going to start with the subject of British history and we will discuss all the outlines topics one by one. So today we will look at the first topic, British history. British history is a rich tapestry woven from a multitude of influences, events and transformations that have shaped the United Kingdom and its global presence. So it spans thousands of years, beginning with the prehistoric inhabitants of the British Isles and evolving through significant periods such as the Roman conquest. برطانوی جو تاریخ ہے یہ ایک ایسی بھرپور داستان ہے جو کئی اثرات واقعات اور تبدیلیوں سے بنی گئی ہے جنہوں نے برطانیہ اور اس کے جو عالمی حیثیت ہے اس کو تشکیل دیا ہے تو یہ ہزاروں سالوں کے اوپر محیط ہے جو برطانوی جزائر کے سے قبل یعنی جو تاریخ تھی تاریخ باشندے تھے سے شروع ہوتی ہے اور رومی فتح اینگلو سیکسن دور اور 1066 میں نارمن جو حملے تھے جیسے اہم ادوار تھے ان ادوار سے یہ گزرتی ہے تو اس نے جگیرداری جو کہ اور بادشاہت تھی اس کے تحت مرکزی طاقت کی بنیاد رکھی تو قرن وسطی کے دور میں طاقتور جو حکمران تھے وہ خاندانوں کا قیام عمل میں آیا تھا اسی دور میں یعنی چرچ کا عروج ہوا تھا اور پارلیمانی حکومت قائم ہوئی تھی اس کے علاوہ ٹیوڈر دور نے مذہبی جو یعنی کہ اس کے اندر افراتفری تھی یا سمندری توسیع تھی یہ پیدا ہوئی تھی اس کے دور میں جس کے نتیجے میں الزبیتھن عہد آیا تھا جو ثقافتی ترقی اور دریافتوں کی خصوصیات کا یہ دور حامل تھا تو 18ویں اور جو کہ 19ویں صدی تھی اس میں صنعتی انقلاب نے برطانیہ کو ایک عالمی معاشی طاقت میں تبدیل کر دیا 18ویں اور 19ویں صدی میں جو صنعتی انقلاب آیا تھا اس نے برطانیہ کو یعنی عالمی معیشت کی طاقت میں تبدیل کر دیا تھا جس نے شہری ترقی اور سماجی تبدیلیاں پیدا کی تھی تو 20ویں صدی میں برطانوی سلطنت کے زوال نے قومی شناخت اور جو سیاسی ڈائنمکس تھے یعنی حرکیات تھی ان کو دوبارہ تشکیل دیا تھا تو جس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ نو آبادیات کا خاتمہ ہوا اور دولت مشترکہ کا قیام بھی اسی دور میں عمل میں آیا تھا سو ٹوڈے برٹش ہسٹری کنٹینیوز ٹو بی ڈیفائنڈ بائی اٹس ڈائیورس سوسائٹی کلچرل ہیریٹیج اینڈ کمپلیکس پولیٹیکل لینڈسکیپ ریفلیکٹنگ بوتھ اٹس ہسٹریکل لیگیسی اینڈ کنٹمپرری چیلنجز سو اس کے جو آج کا برطانوی یعنی تاریخ ہے وہ اپنی دواست معاشرت ثقافتی ورثے اور جو پیچیدہ سیاسی منظرنامہ ہے اس سے یہ متعین ہوتی ہے جو اس کی تاریخ اس کی وراثت اور موجودہ جو چیلنجز ہیں ان کی عکاسی کرتا ہے دی گلوریس آف ریولیوشنز آف 1688 شاندار انقلاب آیا تھا تو 1688 میں بادشاہ جیمز دوم کے تحت تخت جو تختہ تھا وہ الٹنے کا کون سا اہم واقعہ پیش آیا تھا ان کو ہم ڈسکس کریں گے سو اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ شاندار انقلاب نے بادشاہت اور پارلیمنٹ کے تعلقات کے اوپر کیا اثر ڈالا شاندار انقلاب کی وجوہات میں مذہبی تنازع کا کیا کردار تھا اور بل آف رائٹس کے نتیجے میں بادشاہی طاقت پر کیا اثر ہوا سو اس کے علاوہ ولیم سوم اور میری دوم کا جو پوائنٹ ہے اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ شاندار انقلاب کے بعد کون سے بادشاہ جو تھے وہ مشترکہ طور پر حکومت کر رہے تھے اور ولیم سوم اور میری دوم نے مشترکہ طور پر بادشاہت کی تھی تو اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ 1689 کا جو ٹریولیشن ایکٹ ہے انگلینڈ ہے اس نے مذہبی آزادیوں کو کس طرح تبدیل کرتا ہے پھر ہم ڈسکس کریں گے کہ ولیم سوم کی خارجہ پالیسی کا مقصد کیا تھا اور یعنی ملکہ این 1714-1702 اس پوائنٹ پہ ہم ڈسکس کریں گے کہ ملکہ این کے دور حکومت میں انگلینڈ اور اسکاٹ لینڈ کو جوڑنے والا کون سا اہم قانون منظور ہوا تھا اور اس کے علاوہ ہم دیکھیں گے کہ اسپین کی جانشینی کی جنگ کا برطانیہ کے یورپ میں کردار کیا اہمیت رکھتا ہے اور 1714 میں ملکہ این کی وفات نے اسٹورٹ خاندان کے اوپر کیا اثر ڈالا تھا اور لاسٹ پہ ہم دیکھیں گے کہ شاندار انقلاب نے جدید برطانوی جمہوریت کی بنیاد کیسے رکھی تھی اور شاندار انقلاب نے عالمی طور پر جو خاص طور پر جنوبی ایشیا ہے اس میں جمہوری تحریکوں کے اوپر کس طرح سے اثر ڈالا تھا سو دا گلوریس ریولیوشنز آف 16 واز اے پیوٹل موومنٹ ان دا برٹش ہسٹری مارکنگ دی اینڈ آف دا اسٹورٹ مونارکی اینڈ اسیسینیشن آف ولیم اینڈ میری ٹو تھرون دا دس پولیٹیکل اپہیول reshaped the balance of the power between the crown and the parliament, paving the way for a more stable and representative government. So, 1688 کا جو شاندار انقلاب تھا وہ برطانوی تاریخ کا ایک اہم لمحہ تھا
जिसने स्टोर्ट बादशाहत का खात्मा किया था और विलियम और मेरी के तख्त नशीन होने की भी राह हमवार की थी। तो इस सियासी तब्दीली ने ताज और पार्लियामेंट के दरमियान ताकत के तवाजन को दोबारा तश्कील दिया, जिससे एक ज्यादा मुस्तहकम और नुमाइंदा हुकूमत के क्याम की राह हमवार हुई। सो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि कॉजेज एंड कॉन्फ्लिक्ट्स बिटवीन किंग जेम्स टू एंड पार्लियामेंट। रिलीजियस टेंशन्स, किंग जेम्स टू कैथोलिक फेथ एंड एफर्ट्स टू रिस्टोर कैथोलिक इन्फ्लुएंसेस क्लैश विद पार्लियामेंट प्रोटेस्टेंट मेजोरिटी। वजूहात क्या हैं? बादशाह जेम्स डोम और पार्लियामेंट के दरमियान जो तनाजा हुआ था, तो बादशाह जेम्स डोम का जो कैथोलिक मजहब है, बादशाह जेम्स डोम के कैथोलिक अकायद और कैथोलिक असर रसूख को बहाल करने की जो कोशिशें हैं वो पार्लियामेंट की प्रोटेस्टेंट अक्सरियत के साथ जो है वो तसादम का बायस बनी। और इसके अलावा इसमें जो पावर स्ट्रगल थी, यानी जो शाही इख्तियार था और पार्लियामेंट्री इकदार था, उसके दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए थे। डिस्प्यूट्स ओवर द एक्सटेंट ऑफ रॉयल प्रीरोगेटिव एंड पार्लियामेंट्री अथॉरिटी फ्यूल्ड अ ग्रोइंग कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस। सो बादशाह और पार्लियामेंट के दरमियान शाही इख्तियारात और पार्लियामानी इख्तियार की हदूद के ऊपर तनाजात जो थे उसने यानी वो बढ़ते हुए एक आइनी बहरान के अंदर तब्दील हो गए थे। और जानशीनी के ऊपर भी तनाजा था, एक्सक्लूजन क्राइसिस था, यानी जेम्स को जानशीन जो बनाने की कोशिशें हैं उन्होंने बादशाह और पार्लियामेंट के दरमियान कशीदगी को मजीद बढ़ा दिया। सो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि द बिल ऑफ राइट्स 1689 डिफाइनिंग पार्लियामेंट सुपरमेसी, लिमिट्स ऑन रॉयल पावर, सिक्योरिंग सिविल लिबर्टीज एंड पार्लियामेंट्री सुपरमेसी। सो द बिल ऑफ द राइट्स प्लेस रिस्ट्रिक्शंस ऑन द मॉनार्क एबिलिटी टू सस्पेंड लॉज, लेवी टैक्सेस एंड मेंटेन अ स्टैंडिंग आर्मी विदाउट पार्लियामेंट कंसेंट। सो जो 1689 का बिल ऑफ राइट्स था उसके ऊपर उसमें पार्लियामानी बालादस्ती की हम वजाहत कर रहे हैं कि शाही इख्तियारात के ऊपर पाबंदियाँ थी। बिल ऑफ राइट्स ने बादशाह के कवानीन जो है वो मुअत्तल करने और टैक्स लगाने या फिर पार्लियामेंट की इजाजत के बगैर फौज रखने की सलाहियत के ऊपर पाबंदी आयद कर दी। और सिक्योरिंग सिविल लिबर्टीज, द डॉक्यूमेंट गारंटीड फंडामेंटल राइट्स एंड फ्रीडम सच एज द राइट टू पिटीशन द क्राउन एंड प्रोहिबिशंस ऑफ द क्रूअल एंड अनयूजुअल पनिशमेंट्स। सो शाही इख्तियारात के ऊपर भी पाबंदियाँ लगी और बुनियादी हकूक की भी जमानत दी गई। इस दस्तावेज ने, इस डॉक्यूमेंट ने बुनियादी हकूक और आज़ादियों की जमानत दी, जैसे बादशाह से दरख्वास्त करने का हक है और ज़ालिमाना और गैर मामूली सजाओं के ऊपर पाबंदी है। सो इसके बाद यानी पार्लियामेंट्री सुपरमेसी है, पार्लियामेंट की बालादस्ती है। तो बिल ऑफ राइट्स ने पार्लियामेंट के किरदार को सुप्रीम कानून साज अथॉरिटी के तौर पर मजबूत किया और एक आइनी बादशाह के क्याम की राह भी हमवार की। सो अब हम देखते हैं कि इम्पैक्ट्स ऑन द ब्रिटिश गवर्नमेंट एंड सोसाइटी, यानी बरतानवी हुकूमत और माशरे पर असरात, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स की, रिलीजियस टॉलरेंस एंड इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी। तो जो सियासी असलाहत थी, यानी जो ग्लोरियस रेवोल्यूशन था, शाहिद शानदार इंकलाब था, इसने ऐसी असलाहत की जिन्होंने बादशाह के इख्तियार को महदूद किया और हुकूमत ने पार्लियामेंट के किरदार को भी मजबूत किया। देन रिलीजियस टॉलरेंस, द न्यू कॉन्स्टिट्यूशनल आर्डर गारंटेड मोर रिलीजियस फ्रीडम्स, रिड्यूसिंग द प्रोसिक्यूशंस ऑफ रिलीजियस मिनोरिटीज लाइक डिसेंटर्स एंड कैथोलिक्स। मजहबी रवादारी क्या थी? नए आईनी निज़ाम ने ज़्यादा मजहबी आज़ादियों की जमानत दी, जिससे मजहबी अकलियतियों जो अकलियत थे, जैसे यानी कि डिसेंटर्स थे यानी प्रोटेस्टेंट फिरके, और कैथोलिक्स के ऊपर मजालिम में कमी वाक़ हुई थी। और उसके बाद इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी है, द स्टेबलाइजेशन ऑफ द पॉलिटिकल एंड रिलीजियस लैंडस्केप अंडर द न्यू रजीम फोस्टर्ड इकोनॉमिक ग्रोथ एंड कमर्शियल एक्सपेंशन। मुआशी खुशहाली आई, नए निज़ाम के तहत सियासी और मजहबी इस्तेहकाम ने मुआशी तरक्की और तजारती वसअत को भी फरोग दिया। सो नेक्स्ट है कि द एक्ट ऑफ सेटलमेंट सिक्योरिंग द प्रोटेस्टेंट सक्सेशन। तो 1701 का जो एक्ट ऑफ सेटलमेंट है प्रोटेस्टेंट जानशीनी को यकीनी बनाया इसने, यानी कैथोलिक्स का एक्सक्लूजन हुआ, अखराज हुआ। तो द एक्ट ऑफ सेटलमेंट बैरिड कैथोलिक्स फ्रॉम द थ्रोन, इंश्योरिंग द क्राउन वुड पास टू प्रोटेस्टेंट हेड्स। तो एक्ट ऑफ सेटलमेंट ने कैथोलिक अफराद को तख्त से महरूम कर दिया और इस बात को यकीनी बनाया कि ताज प्रोटेस्टेंट यानी वारसों को मुंतकिल हो। और उसके बाद स्ट्रेंथनिंग पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट का इस्तेहकाम है। इस एक्ट ने पार्लियामेंट के इख्तियार को मजीद तकवीत दी, जिससे बादशाह की यह सलाहियत महदूद हो गई
कि वो पार्लियामेंट की रजामंदी के बगैर कोई इकदाम कर सके। इसके अलावा इसके अंदर हेनोवरेन जानशीनी थी। इस एक्ट ने हेनोवरेन खानदान के लिए तख्त नशीनी की राह हमवार की, जो 20वीं सदी तक बरतानिया के ऊपर वो हुक्मरानी करेगी। सो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि द रेन ऑफ क्वीन एन 1702 टू 1714 यूनाइटिंग इंग्लैंड एंड स्कॉटलैंड। सो मलिका एन का दौर हुकूमत 1702 से 1714 तक था। इंग्लैंड और स्कॉटलैंड का इतिहाद हम डिस्कस कर रहे हैं। एक्ट ऑफ यूनियन इसमें है, यानी 1707 में एक्ट ऑफ यूनियन के तहत इंग्लैंड और स्कॉटलैंड की जो ममलकत हैं वो ज़िम हो गई, ज़िम होकर यानी कि ये ममलकत बरतानिया उज़्मा बन गई, ग्रेट ब्रिटेन बन गई। देन पार्लियामेंट्री सुपरमेसी, द क्वीन एंड रेन सॉ द कंटिन्यूड कंसोलिडेशन ऑफ द पार्लियामेंट पावर ओवर द मोनार्की। तो पार्लियामानी जो बालादस्ती थी मलका एन के दौर हुकूमत में, पार्लियामेंट की ताकत को मजीद मुस्तहकम किया गया और बादशाह पर पार्लियामेंट की बरतरी कायम रही। देन हम देखते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ को, तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एंड यूनिटी फोर्सेस इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी एंड एक्सपेंशन ऑफ द ब्रिटिश स्टेट एंड कांग्रेस। सो सियासी इस्तेहकाम और इतिहाद ने मुआशी खुशहाली को फरोग दिया, बरतानवी तजारत और कांग्रेस की तोसी में अहम किरदार अदा किया। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि जो हेनोवरेन जानशीनी है और शानदार इनकलाब का अख्तिताम कैसे हुआ। तो हेनोवरेन बादशाहत का जो आगाज है ये 1701 के एक्ट ऑफ सेटलमेंट ने हेनोवरेन खानदान के तहत जो तख्त नशीन होने की जो राहमवार की थी, और जॉर्ज अवल ने 1714 में पहला हेनोवरेन यानी बादशाह बना था, और उसके बाद एक कंसोलिडेशन ऑफ द पावर यानी ताकत का इस्तेहकाम। तो हेनोवरेन बादशाहों ने पार्लियामेंट के किरदार को मजीद मजबूत किया, जिससे शानदार इनकलाब के दौरान यानी ये कायम की गई और आइनी बादशाहत और पार्लियामानी निज़ाम को मुस्तहकम किया गया। उसके बाद है लिगेसी, यानी शानदार इनकलाब और इसके नतीजे में होने वाली सियासी तब्दीलियों ने जदीद बरतानवी जमहूरियत की बुनियाद रखी और शहरी आज़ादियों की तदरीजी तोसी भी की। तो ये था 1688 में का शानदार इनकलाब। तो 1688 में बादशाह जोम्स के तहत के तख्त उलटने का कौन सा अहम वाक्या पेश आया था, हम इसको यानी कि कह सकते हैं कि शानदार इनकलाब ने बादशाह जेम्स डोम को हटाकर विलियम सोम और मेरी डोम को बादशाह बनाया था, और शानदार इनकलाब ने बादशाह और पार्लियामेंट के ताल्लुकात पर क्या असर डाला। तो ये इनकलाब पार्लियामेंट की ताकत को बढ़ाता है और बादशाह की जो ताकत है उसको महदूद करता है, जिससे आइनी बादशाहत का आगाज होता है। शानदार इनकलाब की वजूहात में मजहबी तनाजे का क्या किरदार था। जेम्स डोम का कैथोलिक होना और कैथोलिकिज्म की तरवीज ने प्रोटेस्टेंट अवाम में खौफ और बेचैनी पैदा की, जिसने इनकलाब का बायस बना था। सो देन हम डिस्कस करते हैं कि बिल ऑफ राइट्स यानी 1689 के नतीजे में बादशाही ताकत पर क्या असर हुआ था। तो बिल ऑफ राइट्स ने बादशाह की ताकत को महदूद कर दिया था, और जिसके तहत बादशाह कानून मुअत्तल नहीं कर सकता था और पार्लियामेंट की इजाजत के बगैर टैक्स नहीं लगा सकता था। दूसरे पॉइंट में हमने देखा कि विलियम सोम और मेरी डोम का जो दौर था 1699 से 1702 तक, तो शानदार इनकलाब के बाद कौन सी बादशाह जो थी, कौन से बादशाह मुश्तरक तौर पर हुकूमत कर रहे थे। विलियम सोम और मेरी डोम ने मुश्तरक तौर पर बादशाह की। देन हमने डिस्कस किया कि विलियम सोम और मेरी डोम के दौर हुकूमत में कौन सी अहम असलाहत मुतारिफ करवाई गई थी। तो 1689 का जो बिल ऑफ राइट्स था और 1689 की जो टॉलरेशन एक्ट था, ये मुतारिफ हुए थे जिन्होंने पार्लियामानी जमहूरियत की बुनियाद रखी थी। फिर 1689 का टॉलरेशन एक्ट इंग्लैंड में मजहबी आज़ादियों को किस तरह तब्दील करता है। ये एक्ट गैर एंग्लिकन प्रोटेस्टेंट्स को महदूद मजहबी आज़ादी फराहम करता है, हालांकि जो कैथोलिक है और गैर मसीह हैं उनके ऊपर पाबंदियाँ बरकरार रही थी। यहाँ पर एक क्वेश्चन राइज हो सकता है कि विलियम सोम की ख्वाजा पॉलिसी का मकसद क्या था। विलियम सोम की ख्वाजा पॉलिसी का मकसद जो था वो फ्रांस की ताकत को रोकना और यूरोपीय सियासत में बरतानिया की हसीयत को मुस्तहकम करना था। मलका एन का दौर हमने डिस्कस किया 1714 तक जो था। तो यहाँ पर क्वेश्चन राइज हो सकता है कि मलका एन के दौर हुकूमत ने इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को जोड़ने वाला कौन सा अहम कानून मंजूर हुआ था। तो हम कह सकते हैं कि 1707 का एक्ट ऑफ यूनियन मंजूर हुआ था, जिसने इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिलाकर मुमलकत बरतानिया उज़्मा कायम की। तो स्पेन की जानशीनी के जंग का बरतानिया के यूरोप में
किरदार की अहमियत क्या है। ये जंग बरतानिया को यूरोप में एक अहम ताकत के तौर पर मजबूत करती है, फ्रांस की तौसीह को रोकने में मददगार साबित होती है। तो 1714 में मलका एन की वफात ने स्टोरिट खानदान पर क्या असर डाला था। मलका एन की वफात ने स्टोरिट खानदान का खात्मा किया था और तख्त हेनवर खानदान के जॉर्ज अव्वल को मुंतकिल हुआ था। तो देन हम देखते हैं कि शानदार इनकलाब ने जदीद बरतानवी जमहूरियत की बुनियाद कैसे रखी। तो शानदार इनकलाब ने आइनी बादशाहत और पार्लियामेंट की बालादस्ती कायम की, जो जदीद बरतानवी जमहूरियत की बुनियाद बनी। शानदार इनकलाब ने आलमी तौर पर, खास तौर पर जनूबी एशिया में जमहूरी तरीकों के ऊपर किस तरह से असर डाला। तो ये इनकलाब मुतलिक अनान बादशाह से आइनी यानी एब्सोल्यूट पावर से आइनी हुक्मरानी की जानब मुंतकिली की मिसाल कायम करता है, जिसने दुनिया भर में जमहूरी तहरीकों को मुतासर किया। तो हमने डिस्कस किया है 1688 का शानदार इनकलाब, ग्लोरियस रेवोल्यूशन, मलकैन का दौर हमने देखा जो कि 1702 से 1714 तक था, उनकी काजिज और कॉन्फ्लिक्ट्स भी हमने देखी, उनकी वजूहात को डिस्कस किया। तो इन टॉपिक्स के रिगार्डिंग अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर वीडियो। इफ यू लाइक अवर वीडियो देन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल।